सो गाइस आ चुका है हम लोग का स्वॉर्म, क्रियो का स्वॉर्म कीबोर्ड. दिस इज वायरलेस मैकेनिकल गेमिंग कीबोर्ड विच हैज़ MRP ऑफ 10,000 रुपीज़ एक्चुअली. बट हमें अमेजोन के फ्रीडम सेल पे नॉर्मल डेज में इसका कॉस्ट जो है वो 5,300 रहता है. एंड ऑन अमेजोन फ्रीडम सेल हम लोग को इसका फाइनल जो प्राइस है वो पड़ा है 4,500 रुपीज़ आफ्टर अप्लाइंग ऑल द ऑफर्स एंड कार्ड ऑफर्स एंड ऑल. सो इसका जो है वो ओपनिंग करते हैं. दिस इज़ फर्स्ट इम्प्रेशन. सो और मैंने जो लिया है वो पुआनो स्विचेस है. इसका और एक ऑप्शन था वो GTMX स्विचेस था, बट मुझे आइडिया नहीं था दोनों में क्या फ़र्क है. बट जो मेरे फ्रेंड्स हैं उन्होंने रिकमेंड किया कि हुआ ले लो. एंड सी यहाँ पे हम लोग को कुछ इंस्ट्रक्शन मॉड्यूल मिलता है. ये सब शॉर्टकट्स एंड एवरीथिंग है. इसमें 3 मोड्स आते हैं, वाईफाई, ब्लूटूथ एंड वायर्ड मोड. देन हम लोग को मिलते हैं क्रियो का एक स्पीकर. एंड देन हम लोग को एक क्रियो के फाउंडर से एक लेटर मिलता है. और सो ये भी एक स्टिकर है इफ यू कैन सी. देन आता है अपना एक्चुअल कीबोर्ड. यहाँ पे एक ऊपर एक प्लास्टिक का कवर है. सो लेट मी रिमूव दैट एंड सी. इसका पैकेजिंग जो है वो मैं थोड़ा साइड में रखता हूँ. इसको मैं निकाल रहा हूँ ऐसे. और काफ़ी हैवी है, बट एक इशू है कि इसमें जो है वो मैंने किया था ऑर्डर पर्पल कलर्स, बट ये है ब्लैक कलर का. पैकेजिंग तो प्रीमियम है इसका. देन आता है अपना ओपनर और ये ब्रेडेड टेबल एंड ये 2 स्विचेस हैं, येलो स्विचेस. सो यहाँ से ऑन करके देखते हैं एक बार. सी यहाँ पे एक लाइटिंग चला है विच इज़ रियली नाइस. एंड इसका जो टाइपिंग एक्सपीरियंस है दिस इज ऑल्सो रियली नाइस. सो दिस इज 75% लेआउट कीबोर्ड. एंड इसमें हम लोग को एक मैकेनिकल स्विच सॉरी मेटालिक रूलर व्हील मिलता है. एंड रियली इंटरेस्टिंग. हेवी है थोड़ा सा, आई थिंक अराउंड 1 kg. बट मैंने जो ऑर्डर किया था वो पर्पल था. एंड ये अभी जो मुझे मिला है दैट इज़ एंटायर ब्लैक. सो दिस इज़ द फर्स्ट एक्सप्रेशन ऑफ दिस कीबोर्ड. और अभी यूज़ करने के बाद आई डेफिनेटली गिव अस प्रॉपर रिव्यू. सो थैंक यू. एक बार मैं लाइट बंद करके दिखाता हूँ. सी दिस इज़ हाउ इट लुक्स.